बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ये देखें, यहाँ पर बस फंस गई है उसके अंदर। ये सामने बाब पाकिस्तान का जो फ्लाईओवर है CBD का, वो बन रहा है। यहाँ पर देखें, आदत से मजबूर है, अब क्या किया जाए। इनका पता भी है कि मिट्टी कच्ची है, यहाँ पे बस नहीं लानी चाहिए, बीच में फंस जाती है मिट्टी के। अब इसको अगर क्रेन की मदद से खींचती हुई तो साइड पे गिरने का ख़तरा है, क्योंकि एक तरफ झुकी हुई है बस पूरी। अब उसके नीचे पता नहीं कौन कौन से जुगाड़ लगा रहे हैं वो जाके। वो देखिए सामने से ट्रैफिक आ रही है, ट्रैफिक भी सारी ब्लॉक हो गई है, लाइनें लग रही है। वो देखो, मैं शायद रास्ता बंद कर रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं। हाँ, वो मिट्टी उधर जाके वो डाल रहे हैं, मलबा से डाल रहे हैं ताकि गिरे ना बस। देखें, ये हालात हैं हमारे पाकिस्तानियों के, नहीं बाज आते। चलो, वीडियो का अख्तिताम यहीं पर करते हैं। अल्लाह हाफिज़।